काले कोट वालों का इलाज कर देंगे। आ जाओ, बताइए मैम, कहाँ कहाँ पे पेन है? ये पूरा स्टिफ है, माइग्रेन भी है। ये पीछे बैक में पूरा पेन आ रहा है, पूरी बैक में पेन है, बस अपर बैक में तो बहुत ज्यादा है इस टाइम पे। समाज का बहुत बड़ा दामोदार इनके ऊपर होता है। इन्होंने हमारी समाज की कानून व्यवस्था को मेंटेन रखना होता है। उसके अलावा भी ये बहुत ज़्यादा फिजिकल वर्क करते हैं और बिकॉज शी इज़ फीमेल तो इनके पास हाउस होल्ड वर्क भी थोड़ा सा ज़्यादा होता है। ठीक है, तो ये सारा पेन है, मल्टीपल जॉइंट पेन है। तो लेट्स स्टार्ट। ये तो पूरा ही खराब है यहाँ से, है ना? इस पेन ही बहुत बहुत ज़बरदस्त पेन है। लो चलो, C2 वर्टिब्रा पूरा आपका रोटेट किया हुआ है। ठीक है, हेडेक होता है बहुत ज्यादा। बहुत ज़्यादा। ओके, रिलैक्स छोड़ो, ढीला, लूज। इसमें क्या हो गया था फुट में? ये जूडो करते हैं कि लड़की ने बुला के ओके, स्कोलियोसिस है क्या? टेढ़ापन है आपकी Yes. कमर में, है ना? ऑलरेडी है। ये पेन है, छोड़ दो, ढीला, रोटेट। भाई साहब, लेग लेंथ तो हो गई बैलेंस। ठीक है, अब बताओ कैसा लगा वॉक करने के बाद? अब मेरे को बहुत रिलीफ है। पहले तो बहुत तेज पेन हो रहा था सारे में, अब स्टिफनेस एकदम चली गई है। मूवमेंट भी इजीली होती है सब तरीके की। बेटर लग रहा है अब? बहुत बहुत पहले से बहुत बेहतर है। थैंक यू। वेलकम।